जी हाँ दोस्तों, आज आए हमारे खेत पर। आज हम निकालेंगे अपनी सरसों, जो कि थोड़ी देर में निकालना चालू हो जाएगा। अभी केवल कटर आने वाला है, इसलिए मैं खेत की मेड़ पर सो रहा हूँ। कटर आ जाए तब वीडियो बनाऊँगा। जी हाँ दोस्तों, आज लग गया अपने कटर और सरसों अब निकलने जा रही है। आधी से ज़्यादा निकल चुकी है क्योंकि वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिला इस कारण से। और ये थोड़ा सा हमारे खेत में रह गया था, इसलिए इसको लेने आया मैं। ये चल रहा है अपना कटर।